बीएससी बायोटेक्नोलॉजी में ग्रेजुएशन करने के बाद मैंने सोचा है कि मैं करूंगा गोट फार्मिंग। क्या ये मेरा सही फैसला रहेगा? नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम अरविंद पाल है और मैं बीएससी बायोटेक्नोलॉजी का एक स्टूडेंट हूँ। मैंने सोचा है दोस्तों, ग्रेजुएशन के बाद मैं करूंगा गोट फार्मिंग। शायद कई लोगों को ये फैसला अजीब लगे, लेकिन मुझे लगता है कि खेती और पशुपालन में भी बहुत बड़ा भविष्य है। यह मेरी बकरियां हैं दोस्तों। मैं बहुत कम बकरियों से अपना एक्सपीरियंस ले रहा हूँ ताकि मुझे कोई लॉस ना हो। बिना ट्रेनिंग और एक्सपीरियंस के गोट फार्मिंग करना बहुत मुश्किल होता है। अगर आप भी गांव से हैं और कुछ नया करना चाहते हैं, हमारे इस सफर से जुड़िए, हम सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे।